आपने ये मेडिसिन जो है ना पानी या दूध में इस्तेमाल करके चूज़ों को पिलानी है, मुर्गियों को पिलानी है। अगर मुर्गी अंडे नहीं दे रही तो ये मेडिसिन आपने पानी या दूध में मिक्स करके उसे पिलानी है। अगर चूज़े ग्रोथ नहीं कर रहे तो उसे भी जो है ना आपने पानी या दूध में मिक्स करके पिलानी है। ये आप नाम याद कर लें, लेसोविट नाम है। और अगर आपको समझ ना लगे तो मज़ीद मुझसे रब्ता करने के लिए नीचे मेरा व्हाट्सअप नंबर जो है ना चैनल के दिया हुआ है, उस पर आप रब्ता कर सकते हैं, मुझे कमेंट कर सकते हैं। इंशाल्लाह आपको हर बीमारी का हल मिलेगा, इंशाल्लाह 100% गारंटी के साथ।